अब मेरा ऑयल हो गया है गरम। इसे चेक करने के लिए थोड़ा सा डालते हैं इसमें अजवाइन। ये देखिएगा हो गया है गरम। अब हम इसमें पूरी अजवाइन डाल देते हैं और अब ये इसमें डाल देते हैं लहसुन। ये अच्छे से पक जाएगा। हमें लहसुन और अजवाइन को तब तक पकाना है जब तक ये रेड ना हो जाए, ताकि इसका सारा रस वगैरह निकल जाए। ये देखिएगा ये होने लग गया है रेड। ऑयल को होने देते हैं ठंडा। तेल को छान देना है बर्तन में। देखिएगा ये मेरा तेल छन गया है। अब मेरा ऑयल हो गया है मसाज के लिए तैयार।